राम राम भी मेरे सारे भाइयों ने। आज आए आप वेस्ट सेमी ऑटोमेटिक 6.8 के मशीन देखने। कस्टमर को कहना है कि एक साइड से ही चले, एक साइड चले जो आवाज़ करे बहुत ज़्यादा, उठे भी को नहीं मोटर। तो अभी देखा वहाँ खोल गए ने कि प्रॉब्लम है। गेयर बॉक्स तो ख़राब है ही है और मोटर भी रिपेयरिंग मांग रही है। तो अभी यही मोटर आप निकालांगा और देखा भी क्या दिक्कत है अंदर। तो गेयर बॉक्स और मोटर दोनों निकाल ली। मोटर ना आप छोड़ दें स्टोर पर है और गेयर बॉक्स आप मंगवा लेंगे मार्केट में नयो। गेयर बॉक्स नयो डालांगा और फेलवेंट भी जमा ख़त्म है। तो फेलवेंट बिजड़ के कारण ज़्यादातर ज़्यादा ख़राब हुआ है और बिजड़ों कारण गेयर बॉक्स है। गेयर बॉक्स ख़राब हो जाए फेलवेंट बिजाओ, फेलवेंट बिजाओ जदे फेलवेंट ख़राब हो जाओ कट गए। तो वो पुरानो गेयर बॉक्स है। अभी आप मार्केट में नयो गेयर बॉक्स है मंगवावांगा। तो यो आप नयो गेयर बॉक्स मंगवा लियो है मार्केट में। अभी इसके अंदर डालांगा, मोटर रिपेयर कर दी, मोटर थान दिखाऊंगा। अब मोटर आप स्टोर पर रिपेयर करके लिया, यहाँ रिवाइंडिंग हुई है मोटर। तो अभी देखो थाने दिखा बढ़िया तरिया अगला कस्टमर ने संतुष्ट करा आप। भी डालांगा गेयर बॉक्स। देखो गेयर बॉक्स डाल दियो, नयो फेलवेंट डाल दियो, मोटर रिवाइंडिंग करेडी है, जम्मा बढ़िया काम करेडो है। तो अभी आप ऑन करांगा मशीन ने। कस्टमर ने संतुष्ट करना बहुत ज़रूरी है भाई, सीधी बात यही है। आ देखो स्पिनर मोटर जमा ओके ही पहला ही अपनी रिपेयर करेडी या बहुत दिन हो गया। ये आप गेयर बॉक्स है और मोटर डाल दी है, बढ़िया वर्क करने ला रही है। धन्यवाद, थैंक यू।